उसको पूरी तरह से ध्वस्त कर दिया है। वहाँ 50 से अधिक आदमी काम करते थे, उनकी भी लाइफ की लॉस की संभावना है। हमारी टीमें वहाँ पहुँच गई हैं, उत्तराखंड पुलिस की और SDRF की, और वो जो शील्ड है उसमें उनको ढूंढा जा रहा है। एक दो कुछ घायलों को बचाया भी गया है। एग्जैक्ट आंकलन थोड़ी देर बाद बता पाएंगे। अभी जो उसके पीछे जहाँ से अवलांच आया उसके पीछे अभी स्थिति पूरी तरह क्लियर है। नीचे हमने गण पर्याप्त तक पानी आ चुका है। तो जितना बरसात में पानी आता है गंगा जी उतने लेवल पे पानी है, तो वो हमने पूरी की पूरी बेसिन को खाली कराया है और कोशिश कर रहे हैं कि हरिद्वार तक भी पहुँचेगा। जितने भी लो लाइन एरिया हैं उन पे अलर्ट मोड पे कहा गया है। पुलिस प्रशासन हम लोगों के द्वारा, नगर निगम के द्वारा लोगों को, लो लाइन एरिया के लोगों को खाली करके रैन बसेरा, बस अड्डा और धर्मशालाओं में अभी हमने बात कर दी है, वहाँ शिफ्टिंग का कार्य चल रहा है।